अस्सलाम वालेकुम भाईजान। ये मुझे ना बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, तो मैंने काफ़ी इलाज करवाया। लोधरा भी गया हूँ, अपने शहर, मेरा ज़िला राजनपुर से आया हूँ, तो वहाँ पे भी काफ़ी मैंने इलाज करवाया अपना। वहाँ से भी मैं ठीक नहीं हुआ। तकरीबन ये 8-10 महीने से मुझे तकलीफ़ है ना। काफ़ी जगह से मैंने इलाज करवाया लेकिन बेहतर नहीं हुआ। अभी यहाँ से मैंने इलाज करवाया तकरीबन 2-3 में ना, तो मैं माशाल्लाह काफ़ी बेहतर हूँ। और दर्द भी जो है ना अभी बहुत कम है, वरना बहुत ज़्यादा मुझे दर्द था, बैठ भी नहीं सकता था और चलने में भी बहुत तकलीफ़ होती थी। अभी काफ़ी बेहतर है, मुझे बिल्कुल ठीक हूँ अभी।